स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर WhatsApp स्टेटस में आवाज़ नहीं आ रही है, WhatsApp स्टेटस में जो है साउंड नहीं आ रहा है, अगर आप WhatsApp पे स्टेटस देख रहे हैं और उसमें आवाज़ नहीं आ रही है तो आप कैसे अपने प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए अगर WhatsApp में कोई बग या ग्लिच चल रहा होगा तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आ जाती है। सबसे पहले तो देखिए आपको इस तरीके से करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में जो WhatsApp से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको WhatsApp पे लॉन्ग प्रेस करना है। इस तरीके से आप जो है WhatsApp पे दबाए रखेंगे तो ऐसे आ जाएगा। आपको यहाँ पर जो है आई बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस तरीके से आएगा, आपको सिंपली यहाँ पर जो है क्लिक करना है, स्टोरेज पे क्लियर कैच कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, फोर्स स्टॉप ओके करेंगे। उसके बाद नीचे आपको देखने मिलेगा ऐप डिटेल्स, या फिर आप सिंपली यहाँ से बैक आएंगे। और बैक आने के बाद आपको अपने फ़ोन में जो है प्ले स्टोर इस तरीके से ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको जो है WhatsApp सर्च करना है, ठीक है। और अगर WhatsApp का अपडेट आ रहा होगा तो आपको WhatsApp को भी अपडेट कर लेना है। अब दोस्तों अगर यह सब करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो आप क्या करेंगे। देखिए फ्रेंड, होता क्या है कि जैसे कि WhatsApp पे अगर आपने कोई स्टेटस लगाया या फिर किसी और ने स्टेटस लगाया, ठीक है, तो उसमें जो साउंड होता है, ठीक है, अगर वो स्टेटस लगाते वक्त कोई ग्लिच या बग की वजह से सही से स्टेटस अपलोड नहीं हो पाया है, ठीक है, तो यहाँ पर होता क्या है कि स्टेटस सही से नहीं चल रहा होगा या फिर उसमें आवाज़ नहीं आती है। ऐसे भी हो सकता है कि मान लीजिए अगर आपने WhatsApp स्टेटस में जो है, या किसी ने जो है WhatsApp स्टेटस लगाते वक्त, ठीक है, उसमें जो आवाज़ है अगर गलती से म्यूट कर दी होगी तो इस वजह से भी यहाँ पर जो है ऐसा हो सकता है कि आपको जो है आवाज़ ना आए, क्योंकि WhatsApp स्टेटस जो है लगाते वक्त वहाँ पर जो है ऑप्शन दिखाता है, ठीक है, जिससे कि आप जो है इस तरीके से जब स्टेटस लगाते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने मिलता है माइक का, ठीक है, यहाँ पर देखिए स्पीकर का, अगर इसको बंद कर देते हैं ना तो फिर वीडियो में आवाज़ नहीं आती है। तो ऐसे भी हो सकता है कि आपने गलती से इस पर क्लिक कर दिया हो, इस वजह से आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप जो है डिलीट करके दोबारा री अपलोड कर सकते हैं अपना स्टेटस। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।